क्या हो रहा है यार। पीले पे पीले पड़े शोज, फिर भी इसके शोज नहीं निकल रहे हैं। मतलब जो फिल्म ऑडियंस देखना चाहती है उसी को ही नहीं दिखाना चाहते। लोका के साथ भी यही करा, अब इस फिल्म के साथ भी यही कर रहे हैं। पर सवाल ये उठता है कि इस फिल्म में ऐसा है क्या जो लोग इसके पीछे अपना इतना पैसा फूक रहे हैं। क्या जनता पागल है या वाकई में इस फिल्म में कुछ ऐसा है? लेट्स सी। तो देखो, फिल्म की कहानी शुरू होती है एक टेररिस्ट ग्रुप नेम फेंट 75 के साथ, जो बड़े बड़े लोगों को टारगेट करते हैं, छोटे मोटे नहीं बड़े। तो उसी के दो मेंबर्स होते हैं, बॉब और परफिडिया। इन दोनों में प्यार होता है, इनकी एक बेटी होती है एंड कुछ रीजंस की वजह से ये ग्रुप टूट जाता है। तो फिर लीक के बाद ऐसा दिखाया जाता है कि इन दोनों की बेटी बड़ी हो गई है एंड शी गोज मिसिंग। अब बॉब उसे किस तरह ढूंढ के वापस लाता है। लियोनार्डो डिकैप्रियो, ग्रेट। मैं होता कौन हूँ लियोनार्डो डिकैप्रियो को जज करने वाला? मैं होता कौन हूँ? जो काम उन्होंने फिल्म के अंदर किया है, ही इज सो गुड। इनफैक्ट चेज इन्फिनिटी जो कि उसकी बेटी बनी थी, शी डिड हर रोल वेल टू। अब वैसे तो कहने को ये फिल्म जो कॉमेडी थ्रिलर है, कॉमेडी और थ्रिलर ये एक ऐसा जॉनर है जिस पर कोई भी हाथ मारने से पहले डरता है, क्योंकि ये दो शब्द ऐसे हैं जिनको साथ में लेकर आना ही अपने आप में सबसे बड़ा चैलेंज है, जो इंडिया में श्री राम राघवन के अलावा और कोई भी अच्छे से नहीं कर सकता। बट इट्स अमेरिका, और अमेरिका में कुछ भी हो सकता है बॉस। तो अब इस चीज़ को और अच्छे से दिखाया जाता है बॉब और परफिडिया के कैरेक्टर से। ये दोनों कैरेक्टर्स वो सो वेल रिटर्न। अब याद है तुम्हें परम सुंदरी के टाइम मैंने कहा था कि तुम सीरियस लोगों से बहुत अच्छी कॉमेडी करवा सकते हो। दिस फिल्म एक्चुअली प्रूव्ड इट। इस फिल्म ने ऐसा करके दिखाया। इन दोनों के जो कैरेक्टर्स थे उनमें वो जो इंटेंसिटी होनी चाहिए थी, वो सीरियसनेस होनी चाहिए थी, वो थी। बट दे वर एट द टाइम सो कॉमिकल। स्पेशली मैं बॉब की बात करूँ, लियोनार्डो डिकैप्रियो का कैरेक्टर था बॉब। पूरा थिएटर हंस रहा था उस पर यार। एंड तब भी उसके कैरेक्टर में वो इंटेंसिटी थी। अब देखो, फिल्म का जो फर्स्ट हाफ था वो फिल्म का बिल्डअप, तो वहाँ पे हमें स्टोरी पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा प्रोग्रेस देखने को नहीं मिली। वहाँ पे हमें कैरेक्टर्स के बारे में ही ज़्यादातर दिखाया जा रहा था। बट इसका ये मतलब मत समझना कि आप फोन निकाल के बैठ जाओ। ये जो फिल्म है, दिस इज़ अ फास्ट पेस्ड फिल्म। तो अगर इसमें आपने कहीं पे भी फ़ोन निकाला, यू विल मिस आउट ऑन समथिंग। अब सेकेंड हाफ में जब फिल्म आगे बढ़ती है, वहाँ पे स्टोरी पिकअप करती है एंड वहाँ पे ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं। अब देखो, मैं ये नहीं कहूँगा जो वहाँ पे ट्विस्ट एंड टर्न्स हमें देखने को मिले थे दे वर एनीथिंग अनप्रेडिक्टेबल या कुछ बहुत ही बड़ा देखिए। तो वो ट्विस्ट एंड टर्न्स जिस पॉइंट पे आए थे, तब तक आप मूवी में इतना ज़्यादा अब्जॉर्ब हो चुके थे कि आपका दिमाग चलेगा ही नहीं। तो वो जो एक वो पेट है, ये रिएक्शन आ ही जाएगा। बाकी रही सी कसर इसकी परफॉर्मेंसेस से पूरी हो गई। सेकेंड हाफ में चेज इन्फिनिटी, उसका जो कैरेक्टर था वो स्पेसिफिकली था ही इसलिए कि वो फिल्म के अंदर एक सीरियस बना के रख सके, ताकि फिल्म पूरी तरह से कॉमिकल ना हो। एंड उसका जो सेकेंड हाफ में यूज़ किया गया था, काफ़ी अच्छे से यूज़ किया गया था। अब देखो, फिल्म का जो म्यूज़िक था, जिसने भी म्यूज़िक डिज़ाइन किया था, काफ़ी सोच समझ के डिज़ाइन किया, क्योंकि जो BGMs यूज़ किए गए थे वो ऐसे BGMs थे जो ना कि ज़्यादा सीरियस थे और ना ही ज़्यादा कॉमिकल। सो इट्स टोटली अप टू यू कि आप उन BGMs को सीरियस वे में लो या कॉमिकल वे में लो। हाँ, ये चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि उन BGMs का थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ कर लिया गया था। अगर कम यूज़ हुआ होता, इट वुड हैव बीन बेटर। तो ये एक चीज़ मुझे फिल्म में ड्रॉबैक लगी। बट नेवरदलेस, वन बैटल आफ्टर अनदर इज इंडीड अ मास्टरपीस। अगर कभी किसी को कॉमेडी थ्रिलर बनानी होगी, दिस विल बी अ फिल्म जिससे लोग सीख लेंगे। अंधाधुन 2 बनानी है, टू वॉच दिस फिल्म। हाँ, बाकी एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि ये जो फिल्म है ये बच्चों के लिए नहीं है। बच्चों को मत दिखाना इस फिल्म को, क्योंकि इस फिल्म में जो जोक्स यूज़ किए गए थे, नहीं नो। तो मैंने ये फिल्म देखी, मुझे कैसी लगी मैंने तुम्हें बताया। अगर तुमने फिल्म देखी, डू टेल मी इन द कमेंट्स। मेरे तो भी कहोगे तो मैं आपसे समाप्त करता हूँ। थैंक यू फॉर बीइंग हियर गाइस।